दुकानावर कार्डबोर्ड निकाल कर अरे यार इस पानी को रोको मैंने कहा ये नहीं रुकता ये तो तुम्हारे को बहाने के लिए आ रहा है बताना वो घरों में घुस रहा पानी मारना घुसेगा घरों जाऊँ तो पूरी स्थिति होगी भाई इतना पानी जाएगा कहाँ अरे यार इस पानी को रोको मैंने कहा ये नहीं रुकता ये तो तुम्हारे को बहाने के लिए आ रहा है बताना वो घरों में घुस रहा पानी मारना घुसेगा घरों जाऊँ तो पूरी स्थिति होगी भाई इतना पानी जाएगा कहाँ